ओम नमो नारायण। ओम गुरुवे नमः। वह सभी भाई बहनों को नमस्कार। मैं महेश कुमार कुशवाहा उत्तराखंड से आप लोगों के लिए रोज़ नित नई चीज़ें लेके आता रहता हूँ। कभी वनस्पति, कभी घरेलू नुस्खे। मेरा जो मकसद है वो है कि आप लोगों को स्वास्थ्य लाभ देना। जो घरेलू नुस्खों में हम प्रयोग करते हैं वो भी कहीं ना कहीं वनस्पति से संबंध है और हमारी जड़ी बूटियों में ही आते हैं, हमारे औषधियों में ही शामिल है। और मैं तो कहता हूँ हम जो चीज़ खाते हैं, जो हमारे भोजन में शामिल था, सब औषधि ही था और होना भी चाहिए। और अब भी लोग धीरे धीरे इस बात को समझ रहे हैं। तो मेरी वीडियो देखने का या सुनने का, जब तक लास्ट तक सुनेंगे देखेंगे तभी कुछ समझ में आएगा, अन्यथा नहीं आएगा। तो इसलिए प्लीज़ लास्ट टाइम तक बने रहिएगा। आज मैं आप लोगों को दो ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊंगा जो आप देख रहे हैं सामने। बहुत से लोग इसे पहचान गए होंगे। कि जैसे कि कार्तिक का महीना चालू हो गया है, शरद ऋतु प्रारंभ है और इस समय कफ का प्रकोप बढ़ जाता है, यानी बलगम बहुत बनने लगता है। और कुछ लोग तो इतने परेशान हो जाते हैं पूछो मत। और 70-80% लोग कफ को अपने सीने में रोक लेते हैं, सुखा देते हैं। जैसे उनकी नाक चालू हुई, नाक बहना चालू हुआ, तुरंत उन्होंने कुछ ना कुछ दवा का सेवन कर लेते हैं, जिससे जो मस्तिष्क सफाई में लगा हुआ था नेचुरल रूप से, प्राकृतिक रूप से, उसे बंद कर देते हैं। हमारा मस्तिष्क, हमारा तंत्रिका तंत्र पूरा साफ़ होता है, उस पर रुकावट आ जाता है, जिससे सिर दर्द चालू हो जाता है। दूसरा हमारे फेफड़ों से संबंधित है। जब कफ बनता है तो फेफड़े उससे बाहर निकालते हैं, जिसे हम खांसी के रूप में निकालते हैं, या सुबह बलगम, खखार या थूक में चिकनापन जो होता है वो हमारा कफ होता है, उसका बनना भी ज़रूरी है। अगर व्यक्ति के पास कफ नहीं बनेगा तो व्यक्ति निर्बुद्धि और मतलब इस तरीके का हो जाएगा कि उसे कुछ ज्ञान ही नहीं रहेगा कि मैं क्या हूँ। तो कफ बनना भी ज़रूरी है। कफ से जहाँ में फ़ायदे होते हैं, हाँ, इन्हें साम्य में रहना चाहिए, समान अवस्था में रहना चाहिए, ना न्यून हो ना अधिक हो। लेकिन जाड़ों का जो है कफ का काल होता है, इस समय कफ बनता है और बहुत से लोग अपने कफ को रोक चुके हैं। और मेरे पे नित्य नई कॉल आ रही हैं और लोग पूछ रहे हैं क्या करें, कब जम गया सीने में, कैसे निकालें। बच्चों के कब जम गया, बूढ़ों के जम गया, जवान लोगों के जम गया। क्यों जमा? आपने उसे निकलने क्यों नहीं दिया? कारण यही है। अब जम ही गया तो देखिए उसमें हम क्या प्रयोग कर सकते हैं। मैं तो छोटी सी बातें बता रहा हूँ, सही मेरे हिसाब से बहुत सही है। बाकी अपने अपने शरीर का प्रकृति होता है, अपना अपना उनका स्वभाव होता है, तो उस पर भी डिपेंड करता है। तो पहले देखिए जो सुलभ चीज़ हमें प्रकृति ने दी हुई है, ये है पिसी हुई मुलेठी, जिसे हम जेष्ठी मधु बोलते हैं। जेष्ठी मधु मतलब बड़ी शहद। स्वाद में ये मीठा होता है। ये पिसा हुआ है, साबुत भी होगा, मैंने दिखाया नहीं, दिखाना चाहिए था। चलिए, तो ये पाउडर है। पाउडर रूप में, चूर्ण रूप में इसका मैंने ले रखा है। तो जिसको कफ जम गया हो वो इसको 2 ग्राम पानी में डाल के क्वाथ बना ले और इसको पिए सुबह शाम, तो कफ जमा हुआ सीने से बाहर निकल जाता है। सीने का भारीपन है बाहर हो जाएगा। साथ में नहीं बना सकते तो मुलेठी की लकड़ी जो आती है इसकी बाज़ार में, उसको चूस सकते हैं। उसे दिन में 1-2 लकड़ी चूस लीजिए, 2-2 सेंटीमीटर लंबी होती है, उंगली जितनी। तो उससे भी आपको राहत मिलेगा। और गले में खराश या खांसी हो रही हो उसमें भी काम करता है। और हैवी खांसी हो रही, ज़्यादा खांसी हो रही, तो इसे हम शहद के साथ भी ले सकते हैं। और सीतोपलादी चूर्ण में भी इसे डाला जाता है। तो इस तरीके से मुलेठी देखिए खांसी भी दूर करती है और कफ भी बाहर निकालती है। तो इसको हम अपने
सुबह शाम शहद के साथ चाट सकते हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो इसको काढ़ा बना के ले सकते हैं। और लकड़ी है तो वैसे भी चूसते रहेंगे तो इसका रस गले को तरोताज़ा करता है। और जिनको मुंह का कैंसर है या उनके गले में कोई जख्म है या कुछ भी है तो उनके लिए भी फ़ायदा करता है मुलेठी। ये कृमिनाशक भी है और व्रणशोधक भी है और हमारा कफ नाशक तो है ही है, तो ये बहुत काम करता है। मुलेठी हमेशा खाने वाली चीज़ है, इसीलिए ज्येष्ठी मधु कहा गया है। तो मैं यहाँ बात कर रहा था कि हम अपना कफ कैसे निकालें, जो जम गया सीने का कफ कैसे निकालें, दिमाग का कफ कैसे निकालें, उसके लिए। साथ ही दूसरी है, ये आप देख रहे होंगे काले अंगूर के नाम से आता है या काला मुनक्का भी कह सकते हैं। तो कहीं हमारे इधर तो काले अंगूर के नाम से मिलता है, अंगूरी किशमिश, काली किशमिश के नाम से मिल जाता है, मतलब काले अंगूर को सुखा कर ये बनता है। तो ये काली किशमिश हो गई, तो इसे काली किशमिश के नाम से ले लीजिए। कहीं पे मुनक्के के नाम से भी आपको मिलता हुआ नज़र आएगा, द्राक्षा के नाम से। तो ये चीज़ें हैं, जबकि द्राक्षा जो है हमारी द्राक्षा दूसरी होती है, वो सफ़ेद मतलब हल्के ब्राउन कलर में होती है द्राक्षा, जिसे मुनक्का कहते हैं। मुनक्का और किशमिश में अंतर इतना होता है, किशमिश के अंदर बीज नहीं होते हैं और मुनक्के के अंदर बीज होते हैं। और ये काली किशमिश आ गई है मार्केट में 1-2 सालों से ही, पहले तो हमारी इधर थी नहीं। इसमें भी बीज होता है, ये देखेंगे तो आप, ये बीज निकल रहे हैं ये। तो इसका बहुत ही अच्छा गुण है, एक तो खून बनाने में बहुत रामबाण है, साथ में कफ जम गया तो कफ को भी दूर करती है। तो ये 2 चीज़ें आप लेंगे, एक ये आपका मुलेठी हो गया, इधर ये काली किशमिश हो गई, तो दोनों ही आपके कफ को बाहर निकाल देंगे। तो बहुत ही अच्छा हमारे पास है, हमें नेचर में 2 चीज़ें दे रखी हैं, तो इसका प्रयोग करिएगा। और इसके अन्य गुण भी हैं, वो आप कमेंट के माध्यम से बता दीजिए कि एक दूसरे को पता चल जाएगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा अगर आपको अच्छा लगता है, और शेयर भी करते रहिए, जिससे कि सभी साथियों के पास जानकारियाँ पहुँचें। मेरी छोटी छोटी जानकारी होती है लेकिन समय पे बहुत काम करती हैं, जैसा आप लोगों का ही कहना है। जय हिंद, जय भारत, जय आयुर्वेद।